तो हेलो बॉयज, वेलकम टू अनदर व्लॉग। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का व्लॉग क्या है कि आपके भाई ने अपने मांडा को मांडा ऐसा लगाया, ऐसा मांडा लगाया, 4 महीने की सर्विस नहीं कराई। देन उसका जो भी हेड था सारा उड़ गया, खत्म हो गया। क्या क्या बोला तूने? नहीं पहले क्या बोला? चल चल चलो जाके इलाज। वीडियो तो आपने देखी है, फीलिंग की भी देखी है, राइडिंग की भी देखी है, लेकिन भाई होंडा खत्म हो गया है। इसे दफनाने लगे थे, बस सलीम भाई ने कहा इसे दफनाना नहीं है, इसको ठीक करवा लेते हैं। तो अभी आया उसकी सर्विस करवाने, देन इसकी सर्विस होगी और उसके बाद इंशाल्लाह जबरदस्त हो जाएगा। तो अभी ये हमारा वनडर खड़ा है, हालत आप देख सकते हैं, तो शीशनाक है। क्या बोला तूने? इंजन का हमने माड़ा लगा खत्म कर दिया। तो भी इसे जबरदस्त हो जाएगा। क्या क्या डलवाना है हमने इसके अंदर? पहले तो इसके हेड का काम करवाना है, पिस्टन डलेगा, बैटरी डलेगी और उसके बाद इंशाल्लाह बाकी हमने इसकी बैटरी डलवानी है, ब्रेक्स, देन हेड सिलेंडर और बैटरी का जितना भी इलेक्ट्रिक वर्क होगा वो सारा करवा लेना है इस बार। तो फिर इंशाल्लाह हमने मोटर व्लॉगिंग शुरू कर देनी है अब। अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना। आपके भाई ने अपना हेलमेट जबरदस्त कर लिया। देन वी कैन गो टू राइड्स टू लाहौर, यू कैन एंजॉय एंड आई आल्सो एंजॉय। तो अभी सलीम भाई ने शुरू कर दिया अपना काम, इंजन खोलना शुरू कर दिया है। मौलवी सलीम, बिल्कुल टोपी नहीं तान। तो अभी ऐसा ऐसा आपको साथ साथ दिखाते रहेंगे। तो अभी हमारी बाइक का इंजन गया हुआ है खरादी के पास, वो सेट कर रहा है, तो वो ले आएगा थोड़ी देर तक। तो इंशाल्लाह फिर ना बाकी वीडियो स्टार्ट करते हैं। और लेदर हमने डलवा ली है, बाइक के सफाई पूरी होगी सारे इंजन की, और अब बस उसका इंतज़ार है वो आए, और बैटरी डलवानी है, आए खाली कर दी है बैटरी। तो देन वी कैन स्टार्ट आवर वर्क। तो फिर बाइक दिलवाना है अगले व्लॉग के अंदर इंशाल्लाह, क्योंकि अभी नहीं दिलवाना, क्योंकि अभी नई नई सर्विस होनी है। तो फिर बाइक जो खराबियाँ होगी ठीक करवा के फिर इसे सेट करवाएंगे। तो अभी भाई खरादियों से लेके आए हैं। कितने का डाला है भाई? 100 नंबर 100 नंबर, ज़बरदस्त हो गई। सीधे पीछे हो जाओ। चले अभी अब फिट करने लगे हैं। सुबह का शाम हो गई है। सुबह से शाम हो गई है, हमें सुबह 10 बजे आया था, 4 बजने लगे हैं अप्रोक्सीमेटली। तो अभी जाके हमारा सामान वापस आया है। ये 2 पिस्टल लेके आए, 2 पिस्टल। हाँ 2 पिस्टल। अल्लाह वास्ते मेरा बड़ा पिस्टल बहुत महंगे हैं। खाना पानी मसाले वाले किधर जा पे आए। चलो भाई चलो, सामान ले आओ गाड़ी से। हमारे यहाँ तो अभी हमारा सामान आ गया है, तो इंशाल्लाह भाई थोड़ी देर में फिट कर देंगे। चलो जल्दी ले आओ, जो लगा है ना। तो फिर हम जाएंगे बाहर रोल मंगा इसकी रेसी ही लगाने। तो अभी भाई सारा सिस्टम सेट कर लिया है, भाई इन्हें भी लगाने लगे हैं, बस ज्वाइन करना है अभी से।
लो भी भाई आप पहली किक मारने लगे हैं इंजन बांधने के बाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैसा लगा? स्टार्ट हो गया हमारा। हाय हाय इतना सुकून। बंद होगी मैं क्या बात। अभी बाइक सारा जबरदस्त हो गया है। मारी जा रही है। लो जी बॉयज अभी हमारा एंड हो गया टापा फिट हो गया है, एंड हो गया है। तो अल्लाह लगा के एंड हुआ है। टाइम दे सकते हैं आप 5:30 हो गए हैं। अफ्तारी हमारी 6:30 होनी है 6:15 पे। तो बस हो गई है, शामें पड़ गई हैं। हमें सुबह के आए हुए हैं 10 बजे के हम। भी आप चेक कर सकते हैं। तो अभी थोड़ी देर तक एंड करते हैं वो लोग को भी बाइक बाहर निकाल के। ओके लो जी अभी हमारा होंडा कंप्लीट हो गया है। तो अभी बाइक नीचे तो आने लगी। न्यूट्रल का सोच नहीं चलिए ना। आ सारा ढिला ढिला लगता। देखो इनू की मारी तो लो अभी स्टार्ट होने लगा। अभी नीचे ताने लगे। उधर हो गया भाई। ये पहुंच गया पेट्रोल पंप तक वो वाले। अभी बाइक नीचे आ गई।